पांडे जी, किसी ने आपको तहे दिल से याद किया है। हेलो मिस्टर पांडे, प्लीज पिक अप द कॉल। पांडे भाई, कोई आपको बहुत ही अर्जेंट कॉल किए हैं, कृपया एक नज़र अपना फ़ोन पर दीजिए। पांडे जी, आप किस काम में व्यस्त हैं, कृपया एक नज़र अपना फ़ोन पर दीजिए, कोई आपसे बहुत ही अर्जेंट बात करना चाहते हैं। पांडे जी, आप जहां हैं कृपया अपना कॉल उठाइए और बात कर लीजिए, कोई आपसे बहुत ही अर्जेंट बात करना चाहते हैं। पांडे जी, कृपया एक नज़र अपना फ़ोन पर दीजिए और बात कर लीजिए, प्लीज़ पांडे।